हेलो फ्रेंड्स, आज हम इस वीडियो में एक ऐसे आयुर्वेदिक औषधि चूर्ण के बारे में बात करेंगे जिसका इस्तेमाल सूखी खांसी और गीली खांसी को ठीक करने में किया जाता है। साथ ही साथ नाक बहना या बार बार खांसना, गले में खराश बना रहना, सीने में अत्यधिक दर्द रहना, खांसी के कारण सांस लेने में तकलीफ होना, नाक बहना और गले में सूजन हो जाना, इन सब आदि बीमारियों में इस दवा का इस्तेमाल किया जाता है। साथ ही साथ फेफड़ों से संबंधित अन्य बीमारियों में जैसे दमा हो, ब्रोंकाइटिस आदि बीमारियों में भी इस दवा का भरपूर इस्तेमाल होता है। इस दवा का नाम है शीतोप्लादी चूर्ण। शीतोप्लादी चूर्ण यह एक आयुर्वेदिक औषधि है जो कि आयुर्वेदिक जड़ी बूटियों को मिला के बना हुआ है, जिसमें मिश्री, वंशलोचन, पिपली, इलायची और दालचीनी जैसी जड़ी बूटियां पड़ी रहती हैं। इस शीतोप्लादी चूर्ण का इस्तेमाल वेट कफ, गीली खांसी, ड्राई कफ, सूखी खांसी दोनों को ठीक करने में किया जाता है। इस दवा का इस्तेमाल बलगम को बाहर निकालना और गले को साफ करता है। यह दवा यदि सांस लेने में कठिनाई हो तो भी इस दवा का इस्तेमाल किया जाता है, सांस लेने की कठिनाई को दूर करने के लिए। साथ ही साथ यदि श्वास नली में सूजन हो गया हो उसको भी ठीक करने के लिए इस दवा का इस्तेमाल किया जाता है। यदि इस दवा के डोज मात्रा की बात करें तो इस दवा की जो डोज है वह है 1 से 2 ग्राम विथ हनी, शहद के साथ 1 से 2 ग्राम दिन में 3 बार इस दवा का सेवन किया जा सकता है। यह बहुत ही अच्छी दवा है सांस संबंधित बीमारियों के लिए या फेफड़े संबंधित कोई भी बीमारी हो इस दवा का इस्तेमाल किया जाता है। यदि यह जानकारी पसंद आई हो तो लाइक और सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।